أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعل الحمد مفتاحا لذكره وسببا للمزيد من فضله ودليلا على آلائه وعظمته والصلاة والسلام على عبده وأمين وحيه وخاتم رسله سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله الحكيم في كتابه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى سورة أعلى سبح اسم ربك الأعلى کی آیت آپ کے سامنے پڑھی ہے قد افلح من تزکا کامیاب ہو گیا وہ شخص کہ جس نے اپنے آپ کو پاک کیا اور اگر زیادہ بہتر ترجمہ کیا جائے تو کامیاب ہو گیا وہ کہ جو پاک ہوا قد افلح من تزکا وذکر اسم ربہ فصلى اور جب بھی اس نے اپنے رب کے نام کو سنا اس کو یاد آیا فصلى فصلى کا مطلب عام طور سے ترجمہ یہ کیا جائے گا کہ اس نے نماز پڑھی لفظی ترجمہ لیکن بہرحال اس ترجمے میں اگر ایک روایت کو دیکھیں جو معصومین کی طرف سے آئی ہے تو ترجمہ آپ کو اس کا بالکل مختلف کرنا پڑے گا وذکر اسم ربہ فصلى بل تؤثرون الحیاۃ الدنیا بات یہ نہیں ہے بلکہ بات یہ ہے بلکہ اے لوگوں تم نے دنیاوی زندگی کو اپنا سب کچھ سمجھ رکھا ہے اور دنیاوی زندگی پر ہر چیز کو قربان کر دیا ہے غور فرمایا اپنے دنیاوی زندگی پر ہر چیز کو قربان کر دیا دنیا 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 بل تؤثرون الحیاۃ الدنیا والآخرت خیر و ابقا آخرت اس دنیا سے بہتر بھی ہے اور اس دنیا کی نسبت لمبے عرصے تک کے لیے باقی رہے گی یعنی کبھی ختم نہیں ہوگی الآخرت خیر و ابقا اور پھر بات کی آیت ہے آپ کے سامنے ہے موضوع جو ہے آپ کے سامنے وہ یہی ہے کہ اہل بیت علیہم السلام کی تعلیمات کی روشنی میں روح کی ترقی یہ موضوع اصل میں اس میں خامی ہے موضوع یہ نہیں دینا چاہیے تھا مجھے لیکن بہرحال کوئی لفظ اس سے زیادہ آسان نہیں ملا روح کی ترقی روایات کے اندر روح کے تزکیے کی بات کی گئی ہے روح کو پاک کرنے کی بات کی گئی ہے قرآن اور حدیث نے جہاں بھی روح کے بارے میں بات کی ہے طہارت روح کی بات کی ہے تزکیہ روح کی بات کی ہے قد افلح من تزکا قد افلح من زکاہا یہ تمام کی تمام چیزیں تزکیہ یعنی پاک کرنا زکوٰۃ کو زکوٰۃ کیوں کہا جاتا ہے کیونکہ زکوٰۃ جب آپ نکالتے ہیں تو مال کو آپ کے پاک کر دیتی ہے لہذا لیکن بہرحال اگر میں ذرا سا مشکل لفظ رکھتا ہے روایت اور احادیث کے حوالے سے تو اس میں ایک مشکل آتی کہ نوجوان بچے ہمارے ذرا سا سمجھنا مشکل ہوتا ہے لہٰذا میں نے ایک لفظ کا انتخاب کیا کہ روح کی ترقی اب سوال یہ ہے کہ روح کی ترقی یہاں سے چلے گی کہاں تک پہنچے گی اور اہل بیت علیہم السلام کی احادیث کی روشنی میں قرآن کی روشنی میں ہم کو دیکھنا ہے دوسرا جو میں نے سوچا تھا کہ اس موضوع کا نام رکھا جائے وہ رکھا جائے عرفان اسلامی اسلامی عرفان علم عرفان کیونکہ بہت زیادہ آج کل ہمارے بچوں کے ذہن میں عرفان اسلامی علم عرفان اور کیا کہنے علم عرفان پہ کام کیا جائے سرکار علم عرفان کی مثال ایسی ہے کہ ہمارے پاس احادیث ہیں روایات ہیں صحیفہ سجادیہ ہے اور اس کے باوجود بھی ہمارا نوجوان عرفان کو ڈھونڈے کہ علم عرفان کہاں پر ہے علم عرفان مولانا کوئی جاننے والا ہے پاکستان میں علم عرفان کوئی پڑھا سکتا ہے تو اس کی مثال ایسی ہی ہے کہ جیسے کوئی شخص جنگل میں جائے گھنے جنگل میں امازون کے سندر بن کے جو بنگلہ دیش بنگال میں ہے وہ جائے کہے کہ میں جنگل دیکھنے آیا تھا لیکن اتنے درخت ہیں کہ جنگل نظر ہی نہیں آ رہا تو اس سے کہا جائے کہ یہ جو جنگل آپ کو دکھ رہا ہے نا جس کی وجہ سے جنگل نہیں دکھ رہا یہ وہی جنگل ہے جس کو آپ ڈھونڈ رہے ہیں کثرت وجود کی وجہ سے آپ کو نہیں دکھ رہا لہذا جو شخص جس کے پاس صحیفہ سجادیہ ہے قرآن مجید ہے دعائے کمیل ہے دعائے ابو حمزہ صومالی ہے وہ عرفان نے مولانا یہ تو ہیں دعائیں
नजरुल बलागा, ये तो है नजरुल बलागा कुरान, ये कुरान है। इमाम हुसैन की ज़्यारत, इस्तग़फ़ार, नमाज शब, नाफिला, झूठ ना बोल, ये तो सब है, पता है। इरफान कहाँ मिलेगा? यही इरफान है। लिहाजा हमें इरफान कहाँ पर मिलेगा? इरफान अगर मिलेगा तो उस ज़ात से कि जिसकी ज़ात का इरफान खुदा का इरफान है, जिसकी ज़ात की मारफत खुदा की मारफत है, यानी हज़रत असदुल्लाह अल-गालिब अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब। मैं दो चार जुमले ज़रा मौजू को समझाने के लिए इरफान का ज़िक्र किया आपके सामने पेश करूँ कि इरफान जो इस्लाम में अहले बैत की अहादीस में जिस इरफान पर गुफ्तगू होती है, उस इरफान को कभी कभी हम गलत समझ लेते हैं। तीन या चार चीज़ें हैं कि जो मुहैयरुल्उकूल हैं, सुपर नेचुरल हैं, नॉर्मल तरीक़े से हट कर हैं, उन उलूम से हट कर हैं जो उलूम सीखने सिखाने के अंदर आते हैं। यदि आप किसी स्कूल कॉलेज में जाइए और जाकर सीख लीजिए फिज़िक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स, अकाउंटिंग, मैनेजमेंट और दसियों चीज़ें, हवाई जहाज़ उड़ाना, स्पेस शटल उड़ाना, हवाई जहाज़ की मरम्मत, आप एयरोनॉटिकल इंजीनियर बन सकते हैं सीख कर, आप मोबाइल कैमरा इसकी रिपेयरिंग कर सकते हैं सीख कर। कुछ उलूम ऐसे हैं कि जिनको सीखा नहीं जा सकता, लिहाजा जिन उलूम को नहीं सीखा जा सकता उन्हें कहा जाता है उलूम वहाबी, यानी उन्हें रिवील किया जाता है, ग्रांटेड होते हैं, एक्वायर नहीं किया जा सकता। जैसे ताबीर ख्वाब, ताबीर ख्वाब सीखा नहीं जा सकता, ताबीर ख्वाब सीखी नहीं जा सकती, बल्कि ताबीर ख्वाब अता होती है एक हिंदू और सिख को भी मिल सकती है अगर वो कुछ ख़ास काम करे। लेकिन जन्नत और जहन्नम की तकसीम के लिए खुदा ने अपना एक ख़ास तरीक़ा रखा है। लिहाजा एक चीज़ है उलूम गरीबा, एक दफ़ा एक चीज़ आती है दुआ नवीस और तावीज़ लिखने वाला, एक दफ़ा एक चीज़ आती है जादू और सिफली अमल, और एक दफ़ा एक मरहला आता है इल्म इरफान। ये चारों चीज़ें अलग हैं। इंसान कभी कभी इनमें से तीन चीज़ों को देख कर समझता है कि ये साहिब इरफान है, और जब इरफान की निशानियाँ और अलामतें हमारे नौजवान से पूछी जाएँ तो कहता है क्या साहब बात है उनकी, कि वो शक्ल देख के बता देते थे कि ये था, तो एक साहब गए तो उन्होंने कहा तुम हट जाओ। किसी मर्जे ने अगर हमारे किसी से कहा हो कि मुझे तुम्हारी फलां शक्ल नज़र आ रही है तुम चले जाओ, तो वाकई मैं इनाम दूंगा। और देखिए मसला ये है कि बहुत सी बातें ऐसी होती हैं कि बहुत से उलमा ने बहुत से मराजे से सुनी हैं, पूछी हैं, देखी हैं। अब मसला ये है कि वो उलमा, वो ज़ाकिरीन खुतबा जो जिनसे फ़र्ज कीजिए आप शायद वाकिफ़ हों, वाकिफ़ नहीं हों, वो आपको पूरी बातें नहीं बता सकते कि ये जो मुआशरे में चीज़ चल रही है ढकोसलेबाजी है, इसकी तरफ मत जाइएगा। शरीयत इंसान के लबों पर ताला डाल देती है, लेकिन मराजे की तरबियत का तरीक़ा ये नहीं है। इतना अजीब तरीक़ा है मराजे और मुश्तहिदीन फुकहा जो शागिर्दों की तरबियत करते हैं, जो हमारे उरफा हैं, उनकी तरबियत का तरीक़ा इतना अजीब है कि आपको उन्होंने दांत पे हाथ रखा, दांत का दर्द चला गया, वो इस्तखारा अच्छा देखते थे, उन्होंने ये कर दिया, उन्होंने वो देख के बता दिया। ये सब निचले तरीन मरहले हैं उस शख्स के जो कि इरफान की बुलंद तरीन चोटी पर है, जो मुत्तसिल है अहले बैत से। इन चीज़ों को देख कर आप तायुन नहीं कर सकते कि इरफान के बहुत बड़े मरहले पर है, एक बात। और दूसरी बात, इल्म इरफान, मरहले इरफान, मारफत इलाही, खुदावंद तबारक व तआला से ताल्लुक़, कि खुदावंद तबारक व तआला अपनी मशीयत और इरादों के राज उसके सामने जाहिर करे, वो मुत्तसिल हो जाए वक्त के इमाम से, हज़रत हुज्जत से, ये उसके कल्ब का मरहला है। आप कैसे देखकर चेक करेंगे? ये आलम की तशखीस की बात नहीं हो रही है। क्या आपने बहस की किसी मुश्तहिद से और आपने कहा कि ये आलम है, मैंने पांच मराजे से बहस की और देखा सबसे अच्छी बहस का जवाब इन्होंने दिया, लिहाजा ये आलम है? आप इस तरह से चेक नहीं कर सकते। ये एक बड़ा मसला है। दूसरा मसला, आजकल हर चीज़ पैसे और सियासत से जुड़ चुकी है। आपको नहीं पता कि कौन किसको प्रमोट कर रहा है, किस सियासत के तहत, किस मॉनिटरिंग के तहत, कि क्या फंडिंग हो रही है। अगर फंडिंग नहीं भी हो रही, नादान है, जाहिल है, अहमक है। लिहाजा आइम्मा ने जो मेयारात बताए वो इतने ख़तरनाक हैं, और डिजिटली यानी अल्ट्रा डिजिटली, अगर ये इस्तेमाल मैंने अभी खलकिया सही हो मुझे नहीं पता, बच्चे कहेंगे मौलाना ये आपने गलत लफ्ज़ इस्तेमाल किया, कि इतनी ख़तरनाक है और इतनी शार्प है कि क्या कोई डिजिटल सिस्टम उसका मुकाबला कर सकेगा।
आज हज़रत हुज्जत की हदीस सुनिए, इन्नहुम क़ाशियतन आज़ौना, हमारे अहमक शिया हमको अज़ियत देते हैं, यानी ये है हमारा शिया लेकिन अज़ियत देता है। हो सकता है एक शख्स तक़वे के बुलंदतरीन मकाम पर हो सकता है एक शख्स नमाज शब तहज्जुद ज़बान पाक हो, आँखें पाक हो, माल हलाल कमा रहा हो, लेकिन बसीरत ना हो, नादानी का एक शायबा उसकी ज़ात में हो। हम जब बात करते हैं रूह की तरक्की की अम्मा मासूमीन अलैहिस्सलाम के कलमात की रोशनी में, हम जब बात करते हैं रूह की तरक्की यानी आरिफ के सिलसिले में, तो फिर हम बात करते हैं ऐसे शख्स की कि जिसके अंदर वो तमाम सिफात मौजूद हों जिनकी जानिब आइम्मा ने ताकीद की है, अपने शियों को हासिल करने पर जोर दिया है। लिहाजा अब मसला ये कि ये जो बहरहाल बातें मैं बता रहा हूँ, आप मुझ पर यकीनन किसी न किसी हद तक एतमाद करते हैं इसलिए यहाँ बैठे हैं कि एक दफ़ा आप मराजे को सुनते हैं मिंबर से दूर दूर से, एक दफ़ा आप जाते हैं और एरियल व्यू से तस्वीरें मंगवाते हैं गूगल की, उससे कैसा वो न्यूयॉर्क की क्या तस्वीर है और लंदन की क्या वो है और सैलाब क्या आया। एक दफ़ा आप खुद लंदन और न्यूयॉर्क और सैलाब ज़्यादा इलाके में जाकर देखते हैं कि पानी का बहाव इतना तेज़ था कि खौफनाक आवाज़ आ रही थी। लिहाजा आप जो ये मराजे और इन सब के वाक़यात किस्से सुनते हैं ये बड़े दूर दूर से सुनते हैं, इनकी जो शख्सियात हैं ये बहुत बुलंदोबाला हैं। यानी मरजियत शेख अंसारी के बारे में जो आज के मराजे असर के जिनको आप ऐसा देखें, मराजे की भी जब खुदा के अंबिया की क्लासेस हैं ए बी सी जिनको खुदा वही दे रहा है उसके उनके दरमियान कह रहा है परवरदिगार आलम लकद फजलना, हमने बहुत से रसूलों को बहुत से रसूलों पर फजीलत दी। यानी जनाब दानियाल का वही मरतबा है जो जनाब नूह और इब्राहिम का है, जनाब हैकूक का वही मरहला है जो रसूल खुदा का है, ग्रेडिंग है। खुदा कह रहा है कि हम बराह रास्त इनको इल्म अता करते हैं, ग्रेडिंग है। वो जो मराजे और उल्मा हमारे एक्वायर करते हैं हासिल करते हैं नॉलेज को, तो उनमें ग्रेडिंग नहीं होगी, हर मर्जी एक साथ। तो ये इस बात को आप याद रखिए। लिहाजा कई दफ़ा नजफ़ के अंदर आलमियत पर गुफ्तगू हुई तो उस मर्जे ने कहा कि वल्लाहे इस रोज़े की कसम अमीन उम्मीद के गुंबद की तरफ इशारा करके कि मैं अपने आप को उस शख्स से आलम समझता हूँ, लेकिन वल्लाहे इसी रोज़े की कसम कि मर्जियत कुछ ऐसी चीज़ों का तकाजा करती है, रिक्वायरमेंट मर्जियत की ऐसी है जिसको मैं पूरा नहीं कर सकता, वो ज़्यादा हकदार है। लिहाजा आप मौलाना आप हमें परेशान कर रहे हैं या रास्ता दिखाना चाह रहे हैं, परेशान करके रास्ता दिखाना चाह रहा हूँ। आप अपनी जिम्मेदारियों पर फोकस करके चलिए, जिन चीज़ों के बारे में खुदा आपसे नहीं पूछेगा उनमें मत जाइए। और ये जो मेंबर से बताया जाता है आजकल के फ़ना आरिफ हैं आजकल सबसे बड़े, ये इस प्रैक्टिस को इस सिलसिले को रुकना चाहिए। फ़ज़ाइल उलमा के बताएं कि एक से बढ़कर एक हमारे उलमा मराजे हैं, लेकिन आप जब ये सवाल करते हैं मुतअद्दिद मर्तबा मुझसे कुछ सवाल हो चुका है, मौलाना आजकल कौन आरिफ है बताइए। अगर आप मुझसे ये पूछते कि मौलाना इस वक्त 120 हिजरी है, आज का इमाम कौन है हमारा इमाम मासूम जो मदीने में है, तो मैं आपको बड़ी आसानी से बता सकता था, क्योंकि नस रसूल खुदा है, क्योंकि इमाम कहते हैं कि हमारे पास आओ हम तुम्हें मारफत अता करेंगे, क्योंकि मुझ पर लाजिम है अपने इमाम की मारफत, क्योंकि मुझ पर लाजिम है कि अपने ज़माने के इमाम को पहचानूँ। तो इमाम को बताना बहुत आसान है कि इमाम वक्त की खसूसियात ये हैं, अगरचे इमाम वक्त की शख्सियत की करामतें और बुलंदी खुदा के बाद अगर कोई आज है तो इमाम वक्त हैं। जितनी अजीम तरीन शख्सियत है कि अजीम तरीन लफ्ज़ छोटा है, उतना ही आसान है समझाना और मारफत तक लेकर आना। भाई 10 हिजरी है, कौन है इमाम वक्त? ये नौजवान जो आ रहा है अली इब्न अबी तालिब, ये है इमाम। लेकिन अगर आप पूछें किसी आलिम से आजकल कौन आरिफ है, तो अगर कोई भी आपको बताता है, अच्छा मैं बात कर रहा हूँ मेंबर पे, कोई और करे वो अपनी जिम्मेदारी पे करे, जो मैं कर रहा हूँ बात यहाँ पे कर रहा हूँ। और नौजवानों को एक बात और बता दूँ कि जब देखें कोई बात हो मेंबर से, कोई भी करे, कहीं से भी टैग लग रहा है ना टैग, समझ जाइए नादानी और जहालत हुक्म फरमाए। अमरीका में यूएसए में जाकर आप जितनी भी बातें कर लीजिए खिलाफ किसी भी सियासतदान के, वो ये नहीं कहता रशियन एजेंट पकड़ो इसको, आप कभी नहीं सुनेंगे। दिमाग इतने खुले हुए हैं वहाँ पर, इतने खुले हुए हैं। आप सड़क पे खड़े होकर इस्लाम की तबलीग कीजिए, ट्यूब में खड़े होकर सब्वे पे खड़े हैं आप तबलीग कीजिए इस्लाम की, कोई आपको नहीं पकड़ा। कोई अब दीवाना पागल आ जाए तो वो एक अलग बात है, मारपीट के चला जाए,
उनको घबराहट ही नहीं है। यहाँ सुन्नी तबलीग करे, वहाँ शिया, वहाँ बरेलवी खड़ा हो जाए, वहाँ कादियानी, वहाँ देवबंदी, मुसलमान गैर मुस्लिम सब मुसलमानों के तमाम फिरके मुसलमानों से निकले हुए जो गुमराह फिरके हैं वो सब, तब उनको कोई मसला ही नहीं, वो टैग नहीं लगाते ये फलां का एजेंट है वो फलां का एजेंट है। ये आपको कहाँ पर लगेगा? जहाँ पर लिटरेसी रेट की बात नहीं कर रहा, जहाँ जहालत जितनी ज़्यादा होगी वहाँ टैग लगेंगे आपको। और हम भी उसी माशरे की पैदावार हैं, उसी स्कूलिंग सिस्टम की। मैं जो यहाँ बैठा हूँ उसी स्कूलिंग सिस्टम की पैदावार हूँ, आप भी उसी स्कूलिंग सिस्टम की पैदावार हैं। टैग लगाते हैं ये MI6 के हैं, ये CIA का एजेंडा है, ये फलां का है, ये नुसैरी है, ये मातमी है, ये तकलीदी है। स्टिक टू द पॉइंट, इश्काल जो कर रहा हूँ उसका जवाब दो। अगर एक बच्चा मुझसे आकर करे कहे कि बोलो ना खुदा की तीन क्यों नहीं हो सकते, मारो पकड़ के उसको, ये मुर्तद हो गया, बोलो ना मेरे सवाल का जवाब तो मेरे गैलीलियो से किसी ने कहा कि तुम्हें फांसी दे देंगे, तुम कह रहे हो कि दुनिया सूरज के गिर्द नहीं घूमती। उसने कहा देखो मेरे फांसी देने से सूरज तो दुनिया के गिर्द नहीं घूमेगा, दे दो फांसी। खूब तवज्जो फरमाइएगा। लिहाजा मारफत के मराहिल कहाँ से कहाँ बात चली गई, लेकिन बहरहाल खूब अच्छी तरह से सुनिए इन बातों को। और इस सवाल के पीछे जाना छोड़ दीजिए, खुद आपसे नहीं पूछेगा। और अगर बात करें मरजियत की, तो तारीख तशय्यों में जो मरजियत शेख अंसारी की है बिल्कुल खेल नहीं है। ये मैं आपको किताबों से पढ़ के नहीं बता रहा, ये उन लोगों से पढ़ के बता रहा हूँ कि जिन्होंने सिलसिला सनद जिनके पास मौजूद है, जिन्होंने मजलिसों में बैठ कर बाकायदा गुफ्तगू की है। हज़रत आयतुल्लाह अल-उज़्मा सैयद हुसैन आगा बुरुजल्दी की मरजियत मजाक मरजियत नहीं है, यानी इनके अंदर आलमियत, तकवा, फजल, कियासत, वो जितनी सिफात अमीर मोमिन ने कही हैं उलमाए तशय्यो के लिए वो आपको नजर आएंगी। और शेख अंसारी अगर पसीना अपना फेंक दे तो सैलाब आ जाए हौज़ कुमर नजफ़ के अंदर, शेख अंसारी वो। अब किसी के हलक से बात नहीं उतरे तो नहीं उतरे। सरकार मैं कतन किसी, ये जो मराज तराज अव्वल है जो मैंने कहा ना मराज में ग्रेडिंग है, हर मरज भी एक लेवल का नहीं है, एक मरज सी लेवल का है, एक बी क्लास है, एक ए क्लास है। हत्ता जिनमें शुबह आलमियत है उनके दरमियान भी दर्जात कितने हैं, लेकिन आप मुकल्लफ हैं, जिम्मेदारी क्या है? जो मर्जी आपने पसंद कर लिया, चूज कर लिया, चुन लिया, तहकीकात करके शरीयत के मुताबिक बस उसकी तौज़ीह मसाइल पे अमल कीजिए। एहतियात वाजिब, वाजिब ला युतरकुल एहतियात, अल औला, अल अहवत, अल लाज़िम, फलान, ये सब आप उसी पे चलिए। आपसे पूछा जाएगा कब्र में इमाम कौन है तुम्हारा, किसी तलकीन में कहा गया देखो इमाम 12 हैं और एहतियात वाजिब में वो आयतुल्ला और एहतियात लाजिम में वो आयतुल्ला, कहा किसी ने? ये आयतुल्ला सब कब्र के बाहर रह जाएंगे, कब्र में जाएगा आपके साथ 12 इमामों का नाम और जो जिम्मेदारी है। अब कल कोई कहेगा मौलाना ने मरजियत की मुखालफत कर दी। सरकार आपकी मुश्किल ये और मेरी कि आप इतनी ढेरों बातें सुनकर आए हैं कि जो खालिस चीज़ें उलमा हौजे में बयान करते हैं वो अगर आपके सामने बयान की जाएँ, भैंस का खालिस दूध अगर कराची वाला पी ले तो उसकी तबीयत ख़राब हो जाती है, उसको आदत है केमिकल पानी मिला हुआ दूध कि जिसमें 30% क्रीम निकाली जा चुकी हो और वो खुश खुश पीता कि मौलाना बड़ा बेहतरीन दूध है। तो ज़रा मैदे को होता है लैक्टोज फ्री और ये सब, मैदे को आदि बनाइए, दिमाग को अपने आदि बनाइए हकीकत के सामने मुंतकिल करने का। असद अली शुश्तरी मजाक का बात नहीं है कि जो शेख अंसारी के ज़माने में थे। तशर्रुफ जो हासिल होता था सैयद अली शुश्तरी को हासिल नहीं होता था, शेख अंसारी को हासिल होता था। और ये भी वाकया निकल कर आ गया, अजीब वाकयात है। और ये मैंने कहा ना कि आप इसमें आजकल कौन आरिफ है, आजकल आपका मर्ज कौन है, उसका फतवा क्या है? बकिया जितने भी कुम नजफ मशहद में जहाँ जहाँ उलमा हैं मोहतरम हैं उनका एहतराम कीजिए, बात कीजिए। और ये बड़ी एक तवील गुफ्तगू है, इसमें मैं ज़्यादा नहीं जाऊँगा। लिहाजा उलूम गरीबा, उसके बाद उलूम वहाबी, उसके बाद वो उलूम के जो सीखे बगैर मिलते हैं, उसके बाद उलूम सिफली, जादू टोना। अमल करते वक्त जो जादू के ज़रिए आमाल को अंजाम देता है वो भी वो काम कर सकता है जो आपकी नज़र में एक आरिफ कर सकता है, वो भी आपकी शक्ल देख के बता देगा कि तुमने सुबह को ये काम घर में किया था, और एक आरिफ भी बता देगा आपको फ़र्ज कीजिए कि तुमने ये काम किया था, तो दोनों बराबर हो गए क्या? नहीं सरकार, मसला यही है कि आप उस चीज़ के ज़रिए मत देखिए कि जो चीज़ आपको दिख रही है, क्राइटेरिया अलग है और वो जो एक्चुअल फिगर है वो एक अलग चीज़ है, जो हकीकत है अलग है। और कभी एक्सीडेंटली हादसाती तौर पर कोई एक काम को कर दे किसी वजह की बुनियाद पर तो वो अलग है। आपके सर में दर्द हो रहा है, डॉक्टर के पास जाते थे, मैंने आपको एक कोई भी चाय बनाकर दे दी, कोई टैबलेट दे दी, बिल्कुल सही हो गया,
तो क्या मैं उस डॉक्टर के बराबर हो जाऊंगा जो कि MBBS डॉक्टर है, स्पेशलिस्ट है? नहीं हो सकता। लिहाजा आप इन चीज़ों को जहन में रखिएगा। आपने शरीयत कहती है वाजिब, हराम, मुस्तहब, मकरूह अखलाक अहले बैत, मोमिन भाई की मदद करना, वालदैन का अदब एहतराम, जो चीज़ें अहले बैत ने आपको लिस्ट में बताई हैं उसके मुताबिक चलने की कोशिश कीजिए। और अगर मोमिन अहले बैत के बताए हुए नुस्खों के मुताबिक चले तो उसके पास इतना वक्त ही नहीं है कि वो दाएं बाएं देख सके, सुबह का अखबार नहीं पढ़ सकता मोमिन, इतना वक्त नहीं बचेगा। खूब तवज्जो कीजिए, ये जो हमारे पास वक्त है इसकी वजह यह है कि हम अपने रोज़ शब को उस तरह से नहीं गुजार रहे जिस तरह से आपको। क्या कहूँ, मैं खुद ऐसा हूँ, सबसे पहले मैं अपने आप को कहूँ, मेरे पास वक्त इसलिए है कि मैं रोज़ शब को उस तरह से नहीं गुजार रहा कि जिस तरह से इमाम ने हुक्म दिया। अब यहाँ पर जो आयत मैंने आपके सामने बड़ी कद अफलाहा मन तज़क्का व ज़क्कर इस्म रब्बिही फ़सल्ला, मरकज़ रूह का क्या है? लिहाजा अब मैंने आपको बता दिया कि रूह की तरक्की का कोई लफ्ज़ हमारे यहाँ मौजूद नहीं है, बल्कि हमारे यहाँ जो लफ्ज़ मौजूद है वो क्या है? तज़किया, पाक करना। एक बहुत बड़े आलिम थे, उनके पास एक दरवेश सूफी कलंदर कोई आया, कहा आप इजाज़त दीजिए आपके बेटे को तय्युलर्स सिखा दूँ। तय्युलर्स, तय्युलर्स क्या है? अभी इरादा किया, बैठे बैठे लाहौर पहुँच गए, तो उन्होंने कहा कि मैंने अपने बेटे को वो चीज़ें सिखा दी हैं जिसके बाद उसको उस चीज़ की कोई ज़रूरत नहीं है। उसने कहा नहीं, आप क्या भाई, तुम्हारा तरीका ये है कि तुम आयत को इस तरह से अमल करते हो, कदफलहा मन कव्वाहा, और हम लोग कुरान को पढ़ते हैं कदफलहा मन ज़क्काहा। फ़र्क क्या है? कहा कि तुम लोग रूह को ताकतवर बनाते हो, हम रूह को पाक बनाते हैं। पाक बनाना अलग है, ताकतवर बनाना अलग है। ताकत अगर तहारत के बाद आए तो मतलूब खुदावंदी है, ताकत अगर खुदा के हुक्म को पामाल करके आए तो ठिकाना जहन्नम है। लिहाजा ये जो रसूल खुदा फरमा कर गए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दो भारी चीज़ें छोड़कर जा रहा हूँ, छोड़कर जा रहा हूँ, कयामत में लगेंगे तराजू, वो तमाम चीज़ें। बड़ा ख़ास जिक्र है क़िबला, बड़ा एक अजीब जिक्र दिया है, बड़ा ख़ास जिक्र। अच्छा मुझे नहीं पता था क़िबला आपके जो उस्ताद हैं वो पंजतन से भी आ गए। मौलाना अस्तग़फ़िरुल्लाह क्या कह रहे हैं? मैंने कहा आप आपकी बात साबित कर रही है। बड़ा ख़ास जिक्र दिया है, कायनात के सबसे ख़ासुल ख़ास इंसान ने कायनात की सबसे ख़ासुल ख़ास हस्ती को एक जिक्र दिया था, उससे बढ़कर है ये जिक्र। कहा नहीं, वो उन्होंने ये किया, सरकार आप हर आदमी जो शटर खोल के खड़ा हुआ है अपनी दुकान का उसके पास जाना छोड़ दीजिए, रिसालत माँ अपने तस्बीह सैयदा जनाब सैयदा को अता की है, आपकी समझ में नहीं आ रही क्या? अकल काम नहीं करती क्या? सलवात की फजीलत के आगे किसी चीज़ की फजीलत है? ज़ियारत आशूरा के जिक्र से बढ़कर कोई जिक्र है? सूरह यासीन इमाम असर को पढ़कर हिदिया करने से बेहतर कोई जिक्र है? नमाज अव्वल वक्त से पढ़ने से बेहतर कोई चीज़ है? रिसालत माँ की हदीस है कि नमाज कहती है जो अव्वल वक्त पढ़ता है नमाज को, नमाज कहती है उससे हफ वकल्ला हफस्तनी, खुदा तुझे बचाए तूने मुझे बचाया। और जब कोई नमाज को ज़ाया करता है आखिरी वक्त में पढ़ता है कज़ा करता है तो नमाज कहती है वय्यअतनी ज़य्यअकल्ला, तूने मुझे तबाह किया खुदा तुझे तबाह करे। नमाज ये नहीं कहती कि तो खुदा तुझे तबाह करे सेहत के लिहाज से, माल के लिहाज से, औलाद के लिहाज से। यानी अब नमाज ने कह दिया कि खुदा तुझे बर्बाद करे, अब ये खुदा की मशीयत कि खुदा मुझको और आपको नाऊज़ु बिल्लाह नमाज तर्क करने वाले को कैसे बर्बाद करे। तो पहली चीज़ अमल के लिहाज से अव्वल वक्त नमाज है। अब इसके बाद क्या जिक्र ढूंढ रहे हो? लदुआ रजुल बादल फजर इला तुलू शम्स अज अंजह फिल हाजात मिन अबारिद बिमा लहू फी मशारिक अल-अर्ض व मगारिबहा, रसूल खुदा बता रहे हैं। अब जाहिर सी बात है रसूल खुदा हैं, कोई आरिफ तो नहीं है, तो आरिफ का दर्जा बहुत बड़ा है हमारे अकीदे के मुताबिक, रसूलुल्लाह से भी नाऊज़ु बिल्लाह। भाई ये फुका एक साहब गए, कहेंगे अंगूठी देख रहे हैं आप? हाँ। कहेंगे फुला मर्जे से मैंने हाथ लगवाया था इसके ऊपर और दिए, और वो बड़ा फ़ख्र करते थे। कहेंगे ये उंगली देख रहे हैं आप? कहेंगे हाँ। क्या खुदा ने दिए? यहाँ आँखें देख रहे हैं? खुदा ने दिए। तो कभी कभी हम ऐसी चीज़ों की तरफ चले जाते हैं, अच्छी बात है मराजे का एहतराम करें, तबर्रुक है, दुआ लें, लेकिन कभी कभी हम वो कर लेते हैं कि मासूमीन और खुदा ये एक ही खाने में है अहले बैत के मानने वाले के लिए, याद रखिए। लिहाजा रसूल खुदा फरमा रहे हैं वो इंसान जो फजर की अजान होने के बाद नमाज की अदायगी के बाद सूरज निकलने तक बैठकर दुआ करे तलब रिस्क के लिए, मुश्किलात के दूर होने के लिए, जिक्र तस्बीह तकदीस तहलील इस्तिग़फ़ार, ये इससे भी ज़्यादा मौसर है, एफेक्टिव है, असर रखती है कि इंसान अपना माल लेकर या जो कुछ भी तुम्हारे पास ताकत और तवानाई है
مشرق اور مغرب زمین کے چلتے رہو اور اپنے لیے رزق کی تلاش میں جاؤ، اس سے بھی زیادہ طاقتور یہ ہے کہ صبح کی نماز سے لے کر اور سورج نکلنے تک بیٹھ کر ذکر کرو، استغفار، صلوات، قرآن، دعائے عہد، تمام کی تمام چیزیں تو رسول خدا بتا رہے ہیں. اب ظاہر سی بات ہے رسول خدا کے نام کے ساتھ نہ آیت اللہ العظمیٰ لگائے، نہ عارف باللہ لگائے، نہ فنا فی اللہ لگائے، مظلوم رسول ہے ہمارا، سیدھا سادہ لقب لگائے رسول اللہ. تو لوگوں کی سمجھ میں بات نہیں آتی، ظاہر سی بات ہے کیسے آئے، ہمیں عادت ہو چکی ہے کچھ عجیب و غریب سی. بہرحال لیکن یہ بات بھی سن لیجئے، اگر آپ کا کوئی مرجے، کوئی مجتہد جو اے کلاس مرجے ہے، ہر مرجے نہیں ہوتا سرکار. کربلا کا ہر شہید ابو الفضل عباس نہیں ہے، کربلا کا ہر شہید علی اکبر نہیں ہے، کربلا کا ہر شہید علی اصغر نہیں ہے، کربلا کا ہر شہید قاسم ابن حسن نہیں ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہر مرجے ویسا مرجے نہیں ہے جیسے بعض مرجے ہیں. اس بات کو آپ سمجھیے، کبھی اس کی طرف سے آتی ہے کہ یہ دعا مومنین پڑھیں، اس کو آپ سنجیدگی سے لیجئے، اس کے ساتھ بالکل تقریباً روایت والا معاملہ کیجئے. اگر چاہے اس کا اجتہاد، لیکن بہرحال یہ وہ اجتہاد ہے جس سے آپ آسانی سے نہیں گزر سکتے، یہ بھی بات واضح ہوگی. اب جو مرکز ہے انسان کا روح کی ترقی کے لیے وہ ہے قلب، اگر قلب اپنی جگہ پر آ جائے، ہر ایک کو پتا ہے کہ سلمان فارسی کیسی عبادت کرتے تھے، اور بہت سی عبادتیں ہمارے لیے کرنا ممکن بھی ہے، لیکن میں نہیں کر پاتا ویسی بات. کیوں نہیں کر پاتا؟ کیونکہ جی نہیں چاہتا. ایک مومنہ ان کے بیٹے نے بتایا کہ میری والدہ، ظاہر سی بات ہے کہ کوئی کام کاج نہیں تھا گھر میں تھی، تو ہر سال وہ 100 قرآن ختم کرتی تھی، 100 قرآن. فجر کی نماز پڑھ کے بیٹھ جاتی تھی زہر تک، زہر کی نماز پڑھی، کھانا کھایا، آرام کیا، پھر قرآن پڑھنا شروع کیا مغرب تک، پھر مغرب عشاء کی نماز پڑھی، کھانا کھایا، پھر قرآن پڑھنا شروع کیا جب تک نیند نہیں آ رہی، رات کو اٹھ گئی، قرآن. دن میں نماز پڑھنا، کھانا کھانا، حوائج ضروریہ اور قرآن، تو سال میں 100 قرآن ختم کرتی تھی. ٹھیک ہے، یہ آپ نے سن دیا. یہ میں بات نہیں کر رہا جناب فضہ کی، اسی شہر کی ایک مومنہ کی بات کر رہا ہوں، یہ جناب سیدہ کی کنیزوں کی بات نہیں ہو رہی، یہ بھی جناب سیدہ کی کنیز ہی ہوں گی. اب مسئلہ یہ ہے کہ کوئی شخص اسی طرح کی خاتون ہو جس کے پاس وقت ہی وقت ہو، وہ کیوں قرآن اٹھا کے نہیں دیکھ پا رہی؟ قلب مائل نہیں ہو رہا، قلب نہیں جھک رہا، کچھ اور کر لیں. بیماری اتنی بڑھ گئی ہے کہ واٹس ایپ پہ ایک دفعہ تو گھنٹی بجتی ہے، میسج آیا، ایک دفعہ انسان دیکھتا ہے کہ میسج کیوں نہیں آ رہا، یعنی آ بیل مجھے مار. بخدا واٹس ایپ جیسی بڑی زحمت، اب بچوں کے لیے شاید انٹرٹینمنٹ ہو، یقین کیجئے کہ ایک جو لوگ ہیں پبلک کے اندر اور عوام کے ساتھ، واٹس ایپ زحمت ہے ان کے لیے، زحمت. 1.5 گھنٹے کی کسی علامہ نے تقریر کی اور آپ نے اٹھا کے داغ دی کسی مولانا نے، تقریر سن کے بتائیں صحیح ہے کہ غلط ہے؟ 1.5 گھنٹے کی تقریر، اگر 5 آدمی مولانا کو 1.5 گھنٹے کی تقریر بھیج دیں 1 گھنٹے کی، تو 6-7 گھنٹے مولانا کے گئے، لیکن انسان یہ نہیں سوچ رہا کہ مولانا پوری تقریر سنیں پھر بتائیں صحیح ہے کہ غلط ہے. تو یہ بڑا ایک عجیب سا سلسلہ. بہرحال مرکز ہے قلب، دل ہے مرکز. امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام نہج البلاغہ میں فرماتے ہیں کہ اول ما تغلبون علیہ، سب سے پہلے جو چیز تمہارے ہاتھ سے جائے گی. دیکھیے اب تغلبون مجھول ہے، اس کا معنی غلبے سے، یہ سب آپ کو پریشان کریں گی باتیں، لہذا میں آسان ترجمہ کروں. سب سے پہلے جو چیز تم پر حاوی ہو جائے گی اور تم میدان سے نکل جاؤ گے اور چھوڑ دو گے اس کو، من الجہاد، جہاد جو ہے خدا کا حکم ہے، جہاد میں سب سے پہلے جو تم جس چیز کو چھوڑو گے، الجہاد و بے ایدیکم، ہاتھ سے جو جہاد کیا جاتا ہے اس کو تم چھوڑ دو گے. مولا فرما رہے ہیں بالسیف نہیں فرما رہے ہیں، ہاتھ سے جہاد. ہاتھ سے جہاد یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کسی غریب کا گھر بن گیا، آپ جا کر اس کو بنا دیں. ہاتھ سے جہاد یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کوئی کنویں سے پانی نہیں نکال پا رہا، آپ کنویں سے پانی نکال دیں. ہاتھ سے جہاد یہ بھی ہے کہ آپ تلوار اٹھائیں اور دشمن خدا کے مقابلے میں کھڑے ہو جائیں. تو جناب امیر فرما رہے ہیں کہ سب سے پہلے جو جہاد تم پر غلبہ پائے گا، یعنی تم چھوڑ دو گے اس کو، وہ کیا ہے؟ ہاتھ کے ذریعے. اور اس کے بعد کیا؟ بِأَلْسِنَتِكُمْ، پھر زبان کا جہاد چھوڑو گے. زبان کا جہاد کیا ہے؟ خاندانوں میں، آفس میں ہم دیکھ رہے ہیں شخص مظلوم ہے، غلط کام ہو رہا ہے، میں زبان ہلا سکتا ہوں، نہیں ہلاتا، کیوں پڑھوں میں اس جھگڑے میں کسی دوسرے کے. خاندان میں یتیم کی جائیداد ہڑپ کر گئے چچا، ماموں، تایا ان کے، خاندان میں دیکھ رہا ہوں کہ یتیم بچے ہیں، ماں ان کی دولت ہڑپ کر گئی. میں نے دیکھا کہ یہ شوہر جو ہے اپنی بیوی کا حق غصب کر رہا ہے، خاندان میں دیکھ رہا ہوں. میں دیکھ رہا ہوں کہ ساس بہو کے جھگڑے میں ساس کی غلطی ہے، 2 لفظ نہیں بول پا رہا، میں کیوں پڑھوں خامخا یہ جھگڑے؟ یہ ہے جہاد زبان کے ذریعے.
تیسرا جہاد ثم بقلوبکم، اور آخر میں سب سے جو جہاد تم چھوڑو گے نا وہ تمہارے دلوں کے ذریعے ہوگا۔ فرمایا کہ جب تم دلوں کے ذریعے جہاد چھوڑ دو گے قلوب کے ذریعے، فقلب فجعل اسفله اعلاه واعلاه اسفله، جب تم اپنے دلوں کے ذریعے جہاد چھوڑ دو گے تو ہوگا کیا؟ ہوگا اس میں یہ، فلا یعرف معروفا ولا ینکر منکرا، جب تم اپنے دل کے ذریعے جہاد چھوڑو گے تو تم دل میں بھی اچھی چیز کو اچھا سمجھنا چھوڑ دو گے اور بری چیز کو برا سمجھنا چھوڑ دو گے۔ معاشرے میں دیکھ لیجیے آپ، برائی بڑے دھیرے دھیرے آتی ہے۔ میں ایک مثال دوں آپ کو کہ ہوا کیا ہے، اور آپ کے عقائد ہمارے عقائد کے ساتھ، ایک شخص ہے اس کو فنون حرب مارشل آرٹس آتے تھے ہر قسم کے، اس کے پاس ایک شخص گیا سامنے لڑنے کے لیے جس کو مارشل آرٹ نہیں آتی تھی، تو یہ پیٹ دے گا نا اسے، لیکن ایک طریقہ ہے یہ کر سکتا ہے، یہ ایک بیہوشی کا انجیکشن لے اور کسی طرح سے اس کے بدن میں داخل کر دے، یا نیند کی گولیاں اس کو کھلا دے۔ تو اب یہ صاحب جو جوڈو کراٹے تائیکوانڈو اور کیا کیا آتا تھا ان کو، کک باکسنگ اور نہ جانے کیا کیا، یہ گوشت کا ڈھیر ہے۔ اب آپ کو جو اس کے ساتھ کرنا کیجئے۔ تو معصیت الہی جو آہستہ آہستہ ہمارے وجود میں داخل ہوتی ہے اعتقادات کے ذریعے، جو چیز ہم دیکھ رہے ہیں، جو چیز سن رہے ہیں، وہ ہمیں اس گوشت کے ڈھیر کی طرح کر دیتی ہے۔ اس پہ خوش مت رہیے گا کبھی، ہم اہل بیت کے ماننے والے ہیں، اہل بیت کے ماننے والے ہیں، لیکن آپ کو آہستہ آہستہ ایک انجیکشن لگایا جائے گا، نیند کی گولی دی جائے گی، آپ گوشت کا ڈھیر بن جائیں گے۔ پھر جب آپ کے اندر ارادہ اور اختیار ہوگا تب آپ جنگ کر سکیں گے نا کسی سے، تب آپ مخالفت کر سکیں گے۔ لہٰذا مولا فرماتے ہیں کہ تمہارا دل جب مر جائے گا اور دل کے ذریعے جہاد کرنا چھوڑ دو گے تو قلبا، تو تمہارے دل کو الٹا کر دیا جائے گا، اور تم جب اچھی چیز کو دیکھو گے تو اچھا نہیں کہو گے، بری چیز کو دیکھو گے برا نہیں کہو گے۔ وجعل اسفله اعلاه واعلاه اسفله، تو تمہارے قلب کی حالت ایسی کر دی جائے گی کہ جب آپ گلاس کو اوندھا کر کے رکھ دیں تو تمہارا قلب اوندھا ہو جائے گا۔ اوندھا ہونے کا مطلب سمجھتے ہیں بچے؟ یعنی الٹا ہو جائے، یعنی برعکس ہو جائے، کسی کام کا نہ رہے۔ اگر گلاس کو آپ الٹا کر دیں تو آپ پانی کیسے ڈالیں گے؟ یہ گلاس کسی کام کا نہیں رہا۔ اگر جگ اوندھا ہو جائے تو آپ کسی کام کا نہیں رہا۔ تو سارا مسئلہ آ گیا کہاں پر؟ آخری قلب۔ قلب کے بارے میں جو جناب امیر المومنین علیہ السلام نے نہج البلاغہ میں ایک چھوٹی سی گفتگو فرمائی ہے، وہاں پر فرماتے ہیں کہ لا یستقیم، اچھا ہم کہاں پر ہیں؟ روح کی ترقی، قد افلح من تزکا، کامیاب ہو گیا جو پاک ہوا۔ تو ہم طہارت پر گفتگو کرنا چاہ رہے ہیں۔ طہارت کا مرکز ہے، مرکز ہے قلب، طہارت کا مرکز ہے روح۔ تو جناب امیر المومنین نہج البلاغہ میں کیا فرما رہے ہیں؟ فرما رہے ہیں لا یستقیم ایمان و عبد حتی یستقیم قلبو ولا یستقیم قلبو حتی یستقیم لسانو، کسی شخص کا ایمان اس وقت تک سیدھا نہیں ہو سکتا جب تک کہ اس کا دل سیدھا نہ ہو جائے، اور کسی شخص کا دل اس وقت تک سیدھا نہیں ہو سکتا جب تک کہ اس کی زبان سیدھی نہ ہو جائے۔ یعنی جو انسان جس کی زبان سیدھی نہیں ہے، جو غلط بیانی سے کام کرتا ہے، جو ایسے کام کرتا ہے کہ زبان کے قوانین شریعت کی پابندی نہ کرے، جناب امیر فرما رہے ہیں کہ یہ مت سمجھنا کہ تمہاری زبان جو آل فال کہہ رہی ہے کہتی رہے گی تمہارے دل پر اثر نہیں ہوگا۔ دل پر اثر ہوگا، اور دل تمہارا اوندھا ہو جائے گا، کسی کام کا نہیں رہے گا، اس میں انوار الہی کی تجلی نہیں آ سکے گی۔ چھٹے امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام، من یرید اللہ ان یہدیہ، سورہ انعام 125 آیت، من یرید اللہ ان یہدیہ یشرح صدرہ للاسلام، خدا جس چیز کی، جس شخص کی ہدایت کرنا چاہتا ہے اس کے دل کو اسلام کے لیے کھول دیتا ہے۔ ٹریفک، اگر سڑک چوڑی ہو جائے، ٹریفک کتنی آسانی سے گزرتی ہے، کراچی والوں کے لیے خیر ایک نعمت خواب و خیال کی ہے، لیکن کہیں پر اگر کوئی ہو سڑک ایسی کھلی ہو، گڑھے نہ ہوں، یہ دروازہ کھلا ہے، آپ اس کو ایک چوتھائی کر دیجئے، لوگ بڑی مشکل سے نکلیں گے، تمام دیواریں ہٹا دیجئے، ایک چشمے زدن میں لوگ باہر چلے جائیں گے۔ مولا فرماتے ہیں، اس آیت کو سنیے پہلے، سورہ انعام کی 125 آیت، من یرید ان یہدیہ، خدا جس کے بارے میں ہدایت ارادہ کرتا ہے کہ اس کی ہدایت کرے، یشرح صدرہ للاسلام، اس کے سینے کو اسلام کے لیے کھول دیتا ہے۔ ومن یرید ان یضلہ، اور جس کو خدا چاہتا ہے گمراہی میں چھوڑ دے، تو وہ یجعل صدرہ ضیقا حرجا کانما یصعد فی السماء، تو اس کے سینے کو اتنا تنگ کر دیتا ہے خدا
कि गोया वो आसमानों का सफ़र कर रहा है। बच्चे जानते हैं जितनी ज़्यादा हाइट पे जाएं आप उतना ज़्यादा दम घुटने लगता है। माउंट एवरेस्ट पर जाइए, मरी में जाइए, गिलगित बल्तिस्तान में जाइए, आपको सांस लेने में तकलीफ़ होगी। तो बुलंदी की तरफ तो तंगी सीने की समझ में आती है पहाड़ी मकाम पर जाके। तो आयत का तर्जुमा समझ में आ गया आपके? खुदा सीना खोल देता है, खुदा सीने को तंग कर देता है। खुदा सीने को जो तंग करता है यानी इसमें इस्लाम का नूर नहीं जा पाता, तो होता क्या है? अब इस आयत के ज़ैल में, इस आयत के साथ आप छठे इमाम की हदीस सुनिए। बखुदा यकीन कीजिए कि ख़ज़ाना ज़ाया हो रहा है, नहजुल बलागा सहीफ़ा सज्जादिया ज़ाया हो रही है। आप आदत डालिए पढ़ने की, 6 महीने नहीं, 3 महीने नहीं, 1 महीने रोज़ाना 1 घंटा, आधा घंटा नहीं 15 मिनट कुरान का तर्जुमा पढ़िए, सहीफ़ा सज्जादिया का, नहजुल बलागा का पढ़िए, कहीं से खुले पढ़िए। मौलाना शुरू से आखिर से ये सब शैतान के ढकोसले, शुरू से पढ़ना, नाम याद नहीं होते। अरे भाड़ में जाएं, दुश्मनों के नाम जितने हैं लिखे नहजुल बलागा में, और चाहने वालों के नाम अपने सरों की जीनत बनाइए। आप पढ़िए, पढ़ने की आदत डालिए 15 मिनट, और 6 महीने बाद आप देखिएगा कि आपके अंदर क्या तब्दीलियाँ आई हैं। और उसके साथ साथ नमाज अव्वल वक्त इंसान पढ़ने की आदत डाले। तो आयत आपकी समझ में आ गई, सूरह अनाम 125वीं आयत। चलिए छठे इमाम क्या फरमा रहे हैं, हज़रत इमाम जाफर सादिक अलैहि सलाम फरमा रहे हैं। इज़ा अराद अल्लाह बिअब्दिन खैरन नकत फ़ी क़ल्बिही नुक्ततन मिन नूर। खुदा जब किसी बंदे के साथ भलाई का इरादा करता है तो उसके दिल में, उसके कल्ब पर नूर का एक नुक्ता, एक डॉट लगा देता है, नूर का एक डॉट लगा देता है। बस बात ख़त्म हो गई? नहीं, इससे ज़्यादा दिलचस्प बात आगे। वक्कल बिही मलकन मलकन यसद्दिदहू, और उसके साथ एक फरिश्ते को जोड़ देता है जो इसको गलत जगहों पर जाने से रोकता है, गलत अफकार, गलत ख्यालों से रोकता है। समझ में आ गई बात? वह ऐज़ा आराद अल्लाह बेअब्दिन सुअन, और जब खुदा किसी के साथ बुराई का इरादा करता है तो नकत फ़ी क़ल्बिही नुक्ततन मिन अज़्ज़ुल्मा, उसके दिल पर अंधेरे का एक नुक्ता लगा देता है। माजरत, इस्लाह कीजिए, तसहीह कीजिए, करेक्शन, नुक्ततन सौदा, काला नुक्ता लगाता है, वहाँ लगाता है नूर का नुक्ता। नूर के मुकाबले में होनी चाहिए थी तारीकी, सफ़ेदी के मुकाबले में है स्याही, नुक्ता लगाए नूर का, इसके मुकाबले में कौन सा नुक्ता लगना चाहिए? तारीकी का। कहा कि नहीं, स्याही का। स्याही में तारीकी भी है और खुद स्याही भी है। तारीकी अगर खुदा कहता, इमाम फरमाता तो शायद समझ में ना आता, खुद तारीकी का मतलब उससे ज़्यादा मनफी माना लगता है मेरे लिहाज से, मेरी जो समझ में आ रहा है। फिर क्या करता है खुदा? उसके साथ क्या किया था जिसके दिल पर नूर का नुक्ता लगाया था? फरिश्ते को छोड़ दिया था। वक्कल बिही शैतानन युज़िल्लुहू, और इसके साथ शैतान को जोड़ देता है जो उसको गुमराह करता है। यहाँ तक आपने बात सुनी? तो मौलाना मुझ गरीब का क्या कसूर? नुक्ता लगाया नूर का खुदा ने, सलमान के दिल में लगा दिया, यजीद के दिल में लगाया नुक्ता किस चीज़ का? जुल्मत का, तारीकी का। तो यजीद का क्या कसूर? लगाया खुदा ने। तो अब जब तक आप हदीसों को एक के साथ एक जोड़ कर नहीं देखेंगे, कोई ना कोई काम इख्तियारी ऐसा होना चाहिए जो हम और आप करें तो नुक्ता लगे नूर का, और कोई ना कोई काम ऐसा इख्तियारी होना चाहिए जो हम करें तो नुक्ता लगे तारीकी का, जुल्मत का, स्याही का। लिहाजा जनाब अमीर के पास चलिए आप। दोबारा इस हदीस को दोहराऊंगा, जनाब अमीर ने क्या फरमाया कि देखो, जब तक तुम अपनी ज़बान को सीधा नहीं करोगे, यानी समझ में आया कि बुनियादी तरीन चीज़ है इंसान की ज़बान, ज़बान अगर उसकी सीधी हो जाए तो फिर कल्ब नूरानी होने लगता है। ये एक बहुत अहम बात है कि जो आपको अहले बैत क्या मिलेगी, और इसीलिए आप जितने भी उलमा के पास जाइए, बुजुर्गान हमारे नजफ़ और कुम में, वो इबादतों के साथ साथ जो नसीहत करते हैं, कहते हैं कम बोलो। अब ये सबसे पहले तो मैं ख़ुद इस नसीहत की जद में हूँ, 1 घंटा 10 मिनट मेंबर में बैठ के बोलते रहते हैं, तो बहरहाल ज़रा कम बोलो। किसी आलिम ने लिखा है किताब में अपनी, एक साहब ने चिल्ला खींचा रसूल खुदा को ख्वाब में देखें और रसूल खुदा से जिक्र लें। अच्छा अजीब बात, उनको कोई जिक्र नज़र नहीं आया, जनाब सैयदा की ज़ात नज़र नहीं आई, हसन हुसैन अलैहिस्सलाम नज़र नहीं, अमीर मोमिनीन रसूल खुदा से डायरेक्ट लेंगे, रसूल इनको दे रहे हैं। तुम अब ये बाहर अकल पे पत्थर पड़ते हैं, ऐसे ही होता है। हो सकता है नीयत अच्छी हो बेचारी,
खैर 40 दिन तक दुआ पढ़ी, रसूल खुदा को ख्वाब में देखा, कहा या रसूल अल्लाह मुझे जिक्र बताइए क्या है, कहा खामोश रहा करो। जिक्र पूछा था क्या पढ़ूँ, रसूल खुदा कहना तुम कुछ मत पकड़ो, खामोश रहा करो बस। यानी तुम जब भी मुँह खोलते हो ना, ज़बान खोलते हो, तो फितना फसाद तबाही बर्बादी ही आती है। लिहाजा आप दुनिया में देखिए कि जो चीज़ सबसे पहले मुखालफत की गई अहले बैत की, वो ज़बान गलत ही ली थी। जो चीज़ सबसे पहले जिसने हक को वाज़े किया, वो किसी की ज़बान और लिसान मुतबर्रिक थी, जिसने कहा था, ज़बान के ज़रिए कहा था ना, मन कुंतु मौला हो फहाज़ा अलीयुन मौला, इसको पहचानो इसका मकाम क्या है। यानी उस ज़बान मुबारक से निकले हुए जुमलों को ज़बान के ज़रिए उससे टकराया गया। ज़बान थी कि जिसने कहा कि हुसैन इब्न अली से बैत लो, अगर अपने ख्याल को जो तुम्हारा जी चाह रहा था अपने दिल में रखते और अपने इस हुक्म को इजरा नहीं करते, इसको अप्लाई और इम्प्लाई नहीं करते, तो मसला वहीं रह जाता, ये गुनाह ना होता। खूब तवज्जो फरमा रहे हैं आप, यानी मेरे जी में आ रहा है कि मैं आपको ये लफ्ज़ कह दूँ लेकिन मैं ना कहूँ, अपने दिल में रखूँ उस बुरी बात को, तो ये बाइस सवाब है, दिल में नूरानियत का बाइस है। लिहाजा एक बात आप इसको सुनिए और समझिए कि जब रसूल खुदा से आकर असहाब ने पूछा कि हम देखते हैं कि दुम्बों का रेवड़ एकदम आसमान की तरफ देखते हैं घबरा कर, कहा कि आलम गैब में कुछ अजाब सवाब ये सब चीज़ें जो मैं अपने अल्फाज में बता रहा हूँ, जब वाकयात रूनुमा होते हैं तो इन जानवरों को इत्तला मिलती है और ये जानवर देखते हैं। कहा या रसूलल्लाह जानवर देखते हैं, फरमाया अगर तुम भी अपनी ज़बानों को लग़वियात से महफूज रखो तो तुम्हारी समाज भी इनकी तरह हो जाएगी। लिहाजा रूह की सबसे पहला मरहला क्या है, कल्ब की पाकिजगी, और कल्ब की तहारत किससे जुड़ी हुई है, ज़बान से। आपने तवज्जो की कि ज़बान से जुड़े, एक दुरूद भेजें मोहम्मद आले मोहम्मद। साथ साथ जो चीज़ इंसान को अच्छाइयों की तरफ लेकर जाती है वह है रिस्क़े हलाल। रिस्क़े हलाल के बारे में यह है कि जो रिस्क़े हलाल कमाता है, तुफ्ता लहू अबवाबुस समा, उसके लिए आसमान के दरवाजे खुल जाते हैं। जो रिस्क़े हलाल कमा कर आया, तकिए पे सर रखकर सोया, रसूल खुदा फरमाते हैं बाता मग़फूरन ला, वो इस हाल में सोया है कि उसके गुनाहों को माफ़ कर दिया गया। रिस्क़े हलाल अहम तरीन इबादत है, नमाज रोज़े के बाद याद रखिएगा। रिस्क हलाल के ज़रिए नस्लें संवर जाती हैं, रिस्क हलाल के ज़रिए इंसान के दिल में नूरानियत आती है, रिस्क हलाल के ज़रिए इंसान का शऊर मुअत्तर होता है। तो ये दो बातें मैंने आपके सामने कही, लेकिन इनसे भी आगे एक चीज़ है कि जो इंसान को सही रस्ते पर लेकर जाती है, वो क्या है। छठे और पाँचवें इमाम फरमा रहे हैं कि दआइम व दआमतुल इंसान अल अक्ल, बुनियादी तरीन चीज़ जो इंसान की शख्सियत का अहम तरीन सुतून है वो है उसकी अक्ल। अगर किसी की अक्ल नहीं है वो मारफत इलाही के दर्जों को तय नहीं कर सकता, अगर किसी की अक्ल नहीं है वो मारफत के बुलंद तरीन मकामात को तय नहीं कर सकता। वाक़ आपके सामने है, एक जज़ीरे में एक शख्स था, इबादत करता था, मलाइका ने देखा, इबादत पर चौंक उठे, परेशान हो गए, परवरदिगार इतनी बेहतरीन इबादत कर रहा है, इस क्या हमें अजर बता। खुदा ने कहा इसका इतना सा सवाब है। मलाइका ने कहा इतनी इबादत इतना सा सवाब, इतनी इबादत इतना सा सवाब। परवरदिगार ये तो कुछ अदालत और इंसाफ से जोड़ नहीं खा रहा। खुदा ने कहा जाओ ज़मीन पे खुद चेक कर लो जाकर। ज़मीन पर आए, उसके पास इंसान बन गए, दोस्ती हुई, कहा माशाल्लाह से आप इतनी इबादतें कर रहे हैं, कुछ खुदा से मांगा आज तक, कुछ दुआ है। कहा कि हाँ इतनी इबादतें कर रहा हूँ, ये जगह है यहाँ पर घास फूस इतनी है, हरी भरी पत्ते हैं, फूल हैं, पौधे हैं, बूटे हैं, काश खुदा का कोई गधा भी होता तो यहाँ पर आकर चरता, ये घास ज़ाया हो रही है सारी। खुदा ने कहा अकल देख ली इसकी, ये कह रहा खुदा का कोई काश गधा होता तो यहाँ पर आकर घास चरता। इबादत को मत देखो, अकल को देखो। जनाब अमीर फरमाते हैं कि
कम मिन साइमिन लैस लहू मिन सियामिही इल्ला अल्जू वल अतश व कम मिन साहिरिन बिललैल या कम मिन काइमिन बिललैल, कम मिन काइमिन बिललैल लैस लहू मिन कियामिही इल्ला सहर व तअब। मौला फरमाते हैं कितने रोज़ेदार ऐसे हैं जिनको उनके रोज़े का नतीजा भूख और प्यास के अलावा कुछ नहीं मिलता, और कितने ही रातों को उठ उठ के इबादत करने वाले ऐसे हैं कि जिनको उनकी रातों की इबादत का सिला उसमें सिवाय थकावट और नींद हराम करने के कुछ नहीं मिलता। फरमाया हब्बज़ा नौमुल अकियासे व इफ्तारहू, कहा क्या खूब है रातों को सोना अक्लमंद लोगों का और क्या खूब है रोज़ा न रखना अक्लमंद लोगों का। ये जो कहा जाता है ना कि अली इब्न अबी तालिब के हाथ में तौहीद की नब्ज़ है, मिजाज इलाही अली इब्न अबी तालिब के हाथों में है, ये गलत नहीं कहा जाता, जो शकीदत में नहीं कहा जाता। हब्बज़ा नौमुल अकियास, जो अकियास यानी जो अक्लमंद हैं, अब इसका तर्जुमा अकियास, आकिल, फहीम, मुतफक्के, ये एक इसमें पेचीदा बहस हो जाएगी, मैं इसमें नहीं जाना चाह रहा, ये सब अल्फाज अलग अलग हैं। तो मौला क्यों फरमा रहे हैं, इसका मतलब कि बुनियादी तरीन चीज़ अक्ल व शऊर है। हुर शेख अंसारी, मुर्तज़ा अंसारी, शेख अंसारी उनके इसाले सवाब की नियत से एक दुरूद तो पढ़िए ज़रा। शेख अंसारी के तीन चार शागिर्द थे और वो मिर्ज़ा हबीबुल्ला रश्ती, मिर्ज़ा मोहम्मद हसन शिराज़ी मरहूम कलांतर, और बाकी शागिर्द भी हैं, तारीख़ में बड़े मुतनाज़ा रहे, मसाइल पेश आए, नेक लोग थे। अब आपको पता है इंसान मुआशरा है, समाज है, जुहला जब आलिम का बारे में फ़ैसला करें तो यही होता है। शेख मिर्ज़ा मोहम्मद हसन शिराज़ी 1892 में इंतकाल हुआ और कई दफ़ा तशर्रुफ़ हासिल हुआ इमाम ज़माना की बारगाह में मिर्ज़ा मोहम्मद हसन शिराज़ी को। वो जब अपना दर्स इश्तिहाद दर्स खारिज देते थे तो शेख अंसारी की बातों को नकल करते थे और एतराज़ करते थे कि हमारे उस्ताद ने ये कहा, इन दलाइल की बुनियाद पे ये बात गलत है, फिर आखिर में कहते थे लेकिन हम शेख की बात को कबूल करते हैं। तो शागिर्द कहते थे कि आप पूरे दर्स में एतराज़ करते हैं ये बात गलत है इस रिवायत की बुनियाद पर या ये कायदा, और आखिर में आप फिर मान लेते हैं, कहते हैं कि हाँ, और शेख की बात को मजबूत करते हैं, तो क्या वजह का, तुमने शेख को मैयतन दर किया, हमने हयन दर किया, तुमने शेख का नाम सुना है, हमने शेख को आंखों से देखा है कि शेख अंसारी है कौन। और शेख अंसारी मिर्ज़ा हबीबुल्ला रश्ती ने, जो कि शेख अंसारी के अजीम तरीन शागिर्दों में से थे और मराज असर का, जिनमें से शायद बहुत से बुजुर्ग तकलीद करते हों, उनका कहना है कि मिर्ज़ा हबीबुल्ला रश्ती असल आलम दुनिया से उसका ताल्लुक नहीं था, रहते हुए वो इस दुनिया से बाहर ज़िंदगी गुजारता था। यह मैं उस मर्जे की बात नहीं कर रहा कि जो आपके सी क्लास या डी क्लास मर्जे, और ये तो एक मुसीबत हो जाएगी, तौहीन कर दी महाराजे की, तौहीन नहीं क्लासिफिकेशन है। मैंने कहा कि जनाब दादियाँ रसूल खुदा के बराबर हैं क्या, सलमान फारसी अबुल फजल अब्बास के बराबर हैं क्या, नहीं है, तो समझिए इस बात को। तो मिर्ज़ा हबीबुल्ला रश्ती ने कहा कि शेख ने अपना इल्म मुझे दिया, सियासत मिर्ज़ा मोहम्मद हसन शिराज़ी को दी। सियासत का मतलब क्या है, यानी इज्तमा शिया माशरे की हिदायत। जब महाराजे हमारे बात करते हैं सियासत की, तो शिया माशरे की मोमिन की मुस्लिमीन के माशरे की हिदायत कुरान और अहले बैत के मुताबिक। तो कहा कि इल्म मुझे दिया, सियासत दी मोहम्मद हसन शिराज़ी को, जोहद अपना अपने साथ ले गया। तो ये जो बातें हैं ना, ये आप नहीं समझ सकते। बारह दुरूद पढ़े मोहम्मद आल मोहम्मद पर। उस ज़माने में जब व्हाट्सएप नहीं था, फेसबुक नहीं थी, टेलीफोन कॉल्स नहीं हो सकती थी, टेलीग्राम ये जो तार आता था वो नहीं था नजफ में, उस वक्त शेख अंसारी को जो बाज़ बातें थीं कि हिंदुस्तान में ये हुआ है तो इस चीज़ के मुकाबले में हमें ये करना है, 1864 में इंतकाल हो गया, यानी पैसा जब भेजा गया तो हर पैसे को शेख अंसारी कबूल नहीं करते थे। जोहद का आलम यह था कि ईरान इराक में लोग मराजे के लिए नजर करते हैं, मेरा फला काम हो गया मैं 10,000 तुमान शेख अंसारी को दूंगा, तो नज़र करते थे लोग, लाके पैसा देते थे, शेख के लिए पैसा हलाल था, खुम्स नहीं था, ज़कात नहीं था, जैसे चाहते। तो वो इस पैसे को
भेजते थे मशहद कि जो तुर्कमेनिस्तान से आने वाले ज़ायरीन को अगवा करके रैनसम मनी लिया जाता है उनको पैसे दो और ज़ाहिर इमाम रज़ा को आज़ाद करवाओ। ये हर अमामा वैसा अमामा नहीं होता जो इस सर पर है, कुछ अमामे ऐसे होते हैं जिनसे फरिश्ते जिनको चूमते हैं आकर। सरकार ये समझिए बात को, आप दुरूद पढ़ें तमाम उलमा के लिए जो गुजर चुके हैं। लिहाजा कल्ब और दिल, ये जो आपके उलमा हैं, ये एक अजीब इनके अंदर अक्ल भी होनी चाहिए, बुलंद तरीन चीज़ अक्ल। तो लिहाजा वो आए, खुदा ने कहा तुमने देख लिया, कह रहा कि हमारा गधा होता घास खाता। अब ये बात आपकी समझ में नहीं आई ना मेरी समझ में आई, पांचवें इमाम की हदीस की तरफ चलिए। फरमाते हैं पांचवें इमाम, इन्नल्लाहा युहासिबुन्नास यौमल क़ियामा या इन्नल्लाह युदाक़ु अन्नास यौमल क़ियामा बिमा अताहुम मिनल अक्ल। खुदा उतनी बारीक बीनी से अपने बंदों का हिसाब लेगा क़यामत में कि जितनी खुदा ने इनको अक्ल दी होगी। यानी सलमान फारसी का हिसाब किताब मेरी मुझसे कहीं ज़्यादा बारीक बीनी से होगा। तो आपने समझा देखा कि बुनियादी तरीन चीज़ है अक्ल। दआमतुल इंसान अलअक्ल, अक्ल सुतून है इंसान की शख्सियत का। छठे इमाम के पास एक शख्स आया कि हाँ मेरा एक पड़ोसी है, वज़ू करता है, नमाज़ पढ़ता है, रोज़ा, ये सब कामों में लगा रहता है। जब बोल चुका इमाम ने फरमाया ये बताओ उसकी अक्ल कैसी है, कहा मतलब बस अक्ल उसकी चलेगी। कहा कि नहीं, जब तक अक्ल उसकी बेहतरीन नहीं होगी वो तशख़ीस नहीं दे सकता, तायुन नहीं कर सकता। अक्ल क्या सिखाती है? अक्ल अच्छे और बुरे में तमीज़ नहीं सिखाती। इमाम रज़ा फरमाते हैं ये तो जानवर भी कर सकता है, अक्ल अच्छे बेहतर और बेहतरीन की तमीज़ सिखाती है। हुर्र इब्ने यज़ीद, शेख अंसारी की बात सुन ली आपने तो सुनिए, हुर्र इब्ने यज़ीद रिहाई के बारे में शेख अंसारी से किसी ने पूछा, जब हमारे पास हदीस है कि तफक्कुर सअतिन, एक लम्हे का तफक्कुर अगर कोई करेगा तो 70 बरस की इबादत से बेहतर है। शेख अंसारी से पूछा कि ये कैसे हो सकता है कि एक लम्हे का तफक्कुर, सोच, 70 बरस की इबादत से बेहतर हो? शेख ने फरमाया हो सकता है। कहा किस तरह से? कहा हुर का तफक्कुर, एक लम्हे के लिए सोचा इधर आ गया। अब खूब तवज्जो कीजिएगा, जनाब हुर के पास, मैं हुर के मसाइब नहीं पढ़ रहा, समझाना चाह रहा हूँ। हुर के पास दो रास्ते हैं, घोड़ा तो मौजूद है, एड़ लगाएं घोड़े को और भाग जाएं, कौन पीछे आ सकता है? घोड़े ने पानी भी पिया हुआ है, खुद ने भी पानी पिया हुआ है, निकल जाएं। हुसैन के कत्ल से हाथ रंगीन नहीं हुए, गुनाह से बच गए। और गुनाह कबीरा कौन सा है आशूर के दिन? हुसैन इब्न अली को छोड़ना, ये वो कबीरा है जिसके बाद मौला ने खुद फरमाया जहन्नम अटल है। दूसरा कौन सा गुनाह है कि अगर सदाए इस्तगासा मौला की सुने कोई और जवाब ना दे तो इस पर भी जहन्नम वाजिब हो गई। इमाम हुसैन ने लोगों से कहा कि अगर मेरा साथ छोड़ के जा रहे हो इतनी दूर चले जाओ कि मेरी आवाज़ ना आए। यह है खानवादा रसालत कि जो लोगों को जहन्नम से बचाते हैं। तो ये शेख अंसारी और अक्ल का मरहला। ये तो हुर ने क्या किया, हुर जा सकते थे लश्कर यजीद को छोड़ के, बुरे को छोड़ देते, अच्छे का इंतखाब कर लेते। अक्ल थी उस मरहले पर कि बेहतरीन का इंतखाब किया, आए लश्कर में, कत्ल हो गए, लाश टुकड़े टुकड़े हो गई। अगर भाग जाते कूफे में, बीवी बच्चों का हाथ पकड़ के चले जाते, कबीला ताकतवर था, खुद भी कबीले के ताकतवर सरदार थे, माफ़ी तलाफी हो जाती, गुनाह में शामिल ना होते। ये अक्ल नहीं है कि आप अपने आप को बचा लें, अक्ल ये है कि बचाएं और बेहतरीन मरहले पर जाकर बचाएं। लिहाजा अब आपने तवज्जो की कि किस तरह से रूह की तरक्की हुई, किस तरह से हुर ने अपने आप को पाक किया। बस यहाँ से एक दूसरी तहारत हमको समझ में आई कि कभी तहारत रूह के लिए कदफलाहमन तसक्का कदफलाहमन जक्का के मरहले तक पहुँचने के लिए कभी आपको एक उम्र पापड़ बेलने पड़ेंगे, जतन करने पड़ेंगे, नमाज, खजाना, खुम, जक़ात, उसके बाद इंसान मर गया, कब्र की पहली रात, नूर आया, अमीन मोमिन आए, जन्नत की खिड़की खोल दी गई। और कभी अक्ल के ज़रिए इंसान ऐसा फ़ैसला करता है कि अगर वहीं रुक जाता तो लानतुल्लाह अलैह होता, कुछ कदम के फासले पर इधर आ गया, अस्सलाम वालेकुम या अंसार दीनिल्लाह हो गया। लिहाजा आपने तवज्जो की कि हमेशा ज़रूरी नहीं है कि आप एक लंबी उम्र गुजार कर बुलंद तरीन मकाम पर जाएं, लेकिन मसला ये है कि छठे इमाम के फरमान के बकौल कि कल्ब में नुक्ता नूरानी आएगा कैसे, सारा मसला ये। तो आपके इख्तियार में कोई चीज़ होनी चाहिए। यकीनन हुर ने इबादतें ऐसी की होंगी कि जिन इबादतों ने बवक्त ज़रूरत आकर हुर की मदद इस तरह से की कि वो सही मकाम पर आ गए।
लिहाजा अब आप यहाँ पर आकर देखिए कि अक्ल अगर बात आ गई, अब अक्ल की तरफ चलिए। जनाब इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम अबू हाशिम जाफरी हज़रत जाफर तैयार की औलाद से और इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के करीबी साथियों में से, असहाब में से। इमाम रज़ा से भी हदीस नकल की है उन्होंने, इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम से भी। फरमाया है कि या अबा हाशिम, दसवें इमाम फरमा रहे या कहिए आठवें इमाम फरमा रहे, दोनों से रिवायत है। अलअक्लु हिबाउ मिनल्लाह वल अदबु कुल्फतुन मन कल्लफा अलल अदब कदर अलैही मन तकल्लफा अलल अक्ल लम यज़दद इल्ला जहला। फरमाया कि देखो अबू हाशिम जाफरी, अक्ल है खुदा की तरफ से तोहफा इंसान को, और अदब मैनर्स उठना बैठना समाज में किस तरह से रहना यह है आदाब। मन तकल्लफल अदब, जो अपने आप को जहमत में डालेगा अदब को सीख लेगा, कदर आलैह उसको आदाब आ जाएंगे, उठने बैठने के मैनर्स आ जाएंगे, समाज में रहने की ज़िंदगी के तरीके आ जाएंगे। और मन तकल्लफल अक्ल, जो ज़बरदस्ती अपने आप को जो अक्ल दी है उससे बुलंद मरहले पर ला कर रखेगा, सिवाय जहालत के कोई और अमल उससे सादिर नहीं होगा, हर चीज़ को बर्बाद करेगा। आपने तवज्जो की, अब यहाँ से मरहला आता है कि अक्ल को बढ़ाए किस तरह से इंसान, तो अब वो कल इंशाल्लाह गुफ्तगू होगी कि अक्ल को बढ़ाए किस तरह से। लेकिन ये आप समझ लीजिए कि अदब को सीखा जा सकता है, अक्ल को सीखा नहीं जा सकता। ये इमाम किस अक्ल की बात कर रहे हैं। अब जब यहाँ तक ये तमाम की तमाम बातें हो गई और तहारत नफ्स और तहारत रूह के लिए, तो इसमें असकार हैं, इबादतें हैं, वो तमाम की तमाम चीज़ें। लेकिन जब इंसान आता है और रूह की तरक्की की जानेब आता है, अपने ऊपर काम करता है, अच्छा हो जाता है। मुआशरे में कहते हैं लोग नमाज़ पढ़ने मस्जिद में आते हैं, हर साल मखसूसी में करबला कभी मशहद कभी नजफ खुम्स वगैरह देते हैं, अच्छे आदमी हैं, हर तरफ वाह वाह सुभान अल्लाह होने लगती है। यकीन कीजिए कि यानी कि अगर इस वक्त दुनिया की आबादी 7 अरब है ना, 7 अरब है, तो आप यूँ समझिए कि अमीर मोमिनीन के दिल में 7 अरब रूहें मौजूद हैं। यानी एक एक इंसान की रूह को जनाब अमीर गोया जानते हैं, बशर की नफ्स को जानते हैं, रूह की गहराइयों को इस तरह से जानते हैं कि जैसे जनाब अमीर हर इंसान के दिल में बैठे हैं। ये मैंने क्यों कहा जुमला, एक हदीस सुनाता हूँ फिर आगे बढ़ते हैं। फरमाए इत्तकु ज़ुनूनल मोमिनीन, मोमिनीन जो तुम्हारे बारे में या किसी के बारे में गुमान करते हैं ना, उससे बचो, उसका ख्याल रखो, उसकी परवाह करो। कंसर्न होना चाहिए तुम्हारा कि मोमिनीन किसी चीज़ के बारे में क्या ख्याल रखते हैं, उनके ख्याल को कंसीडर करो, अहमियत दो। फ़ाइनल हक यजरी आला लिसान, क्योंकि अक्सर मोमिनीन की ज़बान पे जब माशरे में एक चीज़ फ़ज़ा आ जाए तो हक इनकी ज़बान से कभी कभी जारी हो जाता है। खूब तवज्जो फरमाई आपने, इतनी पेचीदा तरीन गुफ्तगू को मौलाए कायनात इतनी आसानी से करके चले गए। क्या फरमाया, मोमिनीन के ख्यालात जो होते हैं किसी ख़ास चीज़ के बारे में उसकी परवाह किया करो, कंसर्न होना चाहिए कि भाई क्या कह रहे हैं मोमिनीन इसके बारे में, फ़लाँ चीज़ के बारे में क्या कह रहे हैं, फ़लाँ एरिया के बारे में क्या कह रहे हैं लोग, फ़लाँ मालिक मकान के बारे में क्या कह रहे हैं, इसका घर किराए पर लेना चाहिए या नहीं, फ़लाँ काफिले में जाना चाहिए या नहीं, जो आ रहा है बुरा भला कहता हुआ आ रहा है ईरानी राग से, आप फिर चले गए। लोगों ने कहा था मौलाना तो अच्छी बात पर हमल करना चाहिए, उज़्र ढूंढे, मौला फरमा रहे मोमिनीन की बातों को सुनो। अक्सर मोमिनीन, अगर आम मोमिनीन जो हैं, जो कायदे के हैं, शऊर वाले, वो किसी चीज़ के बारे में कुछ कह रहे हैं तो उसकी परवाह किया करो, ख्याल रखो उस चीज़ का, लिहाजा मोमिनीन को मेयार करार दे रहे हैं। तवज्जो फरमाई आपने, खूब तवज्जो फरमाई, मोमिनीन को मेयार करार दे रहे हैं। चलिए अब जवाब दोबारा एक और जुमले में, अल्लाहुम्मा इन्नी औदु बिका अन तुहस्सिन अलानियती फ़ी लामियतिल उयून, परवरदिगार मैं तुझसे पनाह मांगता हूँ कि मेरी शख्सियत को लोगों की निगाहों में तू अच्छा कर दे, हसीन कर दे। व तुकब्बिह मा उब्तनु सरीरती, और परवरदिगार मैं इससे पनाह मांगता हूँ कि तू मेरे बातिन को, मेरी रूह को बुरा करार दे दे। या अली, अभी तो आप कह रहे हैं कि मोमिनीन जो ख्याल करते हैं उनकी परवाह किया करो, मोमिनीन सही कह रहे होते हैं। अब अगर या अली किसी के बारे में मोमिनीन कहें कि अच्छा आदमी है, तो आप पनाह क्यों मांग रहे हैं कि परवरदिगार मैं पनाह मांगता हूँ इससे कि लोगों के बारे में मेरी राय
अच्छा एक बात और समझा दूँ नौजवान बच्चों को, जो आइम्मा हमारे दुआ मांगते हैं ना कि परवरदिगार मेरे नफ्स में ये ख़राबी है तो तू ये कर दे, तो मेरे ये दुआ एक अरबी का एक तौर तरीक़ा है, गुफ्तगू करने का तौर तरीक़ा है, वो इस वक्त समझाना मकसूद नहीं है। थोड़ी देर के लिए बिलफर्ज़ मुहाल समझ दीजिए इसको कि मौला कायनात अपने लिए ही दुआ कर रहे हैं, थोड़ी देर के लिए माने लेने में तो कोई हरज नहीं है। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका अन तुक़ब्बिहा अलानियती फ़िल आमियतिल उयून, लोगों की निगाहों के सामने परवरदिगार तो मेरी शख्सियत को अच्छा कर दे, तो हसन अच्छा कर दे, मैं पना मांगता हूँ। वह तुक़ब्बिहो मा उब्तनफ़ी सरीरती, और मेरा जो सरीरा है, मेरी जो ज़ात है मेरे अंदर, उसको तू कभी कर दे, मायूब कर दे, गलीज कर दे, बुरा कर दे, मैं तो उससे पना मांगता हूँ इस बात की। फरमाया फिर उसके बाद कि परवरदिगार अगर तू ये कर देगा, तूने ये कर दिया, तो फिर लोग मेरी तारीफ़ करें, फ़ाउब दी, तो मैं लोगों के सामने ज़ाहिर करूँगा अपनी किस चीज़ को, क्या चीज़ ज़ाहिर होगी, मेरी खूबियाँ ज़ाहिर होंगी, और जो मेरी बुराई है वो मेरे अंदर रहेगी। ये होता रहेगा यहाँ तक कि मेरी मौत आ जाएगी, तो फिर क्या होगा, वो फजी इलाइका, परवरदिगार मैं तेरी बारगाह में वो चीज़ लेकर आऊँगा जो मेरे अंदर है, वो चीज़ लेकर आऊँगा जो लोग देख रहे थे यहीं छोड़ कर आऊँगा। तो जो लोग देख रहे थे वो थी अच्छाई, किसी काम की नहीं थी, यहाँ छोड़ दी, और जो तू देख रहा है वो थी मेरी रूह जिसमें गलाजत थी, तेरे पास लेकर आया, तो परवरदिगार मैं इससे पना मांगता हूँ। तो आपने देखा कि जब मरहला ये है कि इंसान पाकीज़गी की तरफ जाए तो लोग उसके बारे में अच्छा ख्याल करते हैं। मौला कायनात कह रहे हैं कि जब लोग तुम्हारे बारे में अच्छा ख्याल करें तो देखो ये बीमारी का आगाज़ है, परवरदिगार आलम से पनाह मांगते रहना, क्योंकि ऐसा ना हो कि लोग तुम्हें अच्छा कहें, तुम अपने बातिन से गाफिल हो जाओ। तो आपने इस बात को समझा आइम्मा अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की नज़र में कि जब आप अच्छाई की तरफ जा रहे हैं तो अब मरहला आया है कि अपने आप से गाफिल ना रहिएगा, जब बुराई में थे तो गाफिल रहने या न रहने का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। लिहाजा रूह की तरक्की के लिए बुनियादी तरीन चीज़ यह है कि इंसान परवरदिगार आलम से मुसलसल लौ लगा कर रखे और अपने आप को चेक करता रहे। यही वजह है कि इमाम ने फरमाया लैसा मिन्ना मन लम युहासिब नफ्सहु कुल्ल यौमिन, हम में से नहीं है वो शख्स कि जो हर रोज़ अपना मुहासबा ना करे। लिहाजा ये रूह की तहारत, जहाँ पर इबादतों का हुक्म दिया गया है वहाँ पर एक और मरहला है हमारे यहाँ कि जो हम नहीं समझ सकते और लोग उस पर एतराज़ करते हैं, आप अमल करते हैं, नमाज पढ़ना एक अमल है, रोज़ा रखना एक अमल है, मोमिन की मदद करना एक अमल है, वालदैन की खिदमत, छोटों से मोहब्बत, बड़ों का एहतराम एक अमल है, किसी को मुश्किल में देखा आपने अमल किया। एक दफ़ा जब मरहला आता है रूह की पाकिजगी में ज़िक्र का, तो वो हमारी समझ में नहीं आता, ये इतनी दफ़ा पढ़ने का आया रिवायत में पढ़िए, इससे क्या होगा। फिर उससे बड़ा एक और मरहला आता है आजकल के अय्याम के लिहाज से, आंसू बहा दीजिए, तो इसका फ़ायदा क्या होगा, इस पर कल इंशाल्लाह गुफ्तगू करेंगे। तो हर अमल को जो मासूमीन की जानिब से आया है, खुदा की जानिब से आया है अमल, जितना भी हकीर हमारी नज़र में हो, अगर मासूम उसका नतीजा बता रहे हैं कि ये निकलेगा, तो तब तो मुझे कोई हक़ नहीं है उस पर गुफ्तगू करने का। लिहाजा ज़िक्र की किल्लत और कसरत को मत देखा कीजिए, अमल की किल्लत और कसरत को मत देखिए, देखिए कि परवरदिगार और रसूल खुदा की बारगाह में वो अमल कितना वज़न रखता है। आप उसके मानने वाले हैं जिसकी एक ज़रबत का क़यामत तक लोगों से नहीं समझ सकेंगे। क़यामत कब आएगी किसी को नहीं पता, जब तक क़यामत आएगी सब उम्मत मिलकर इबादत करे अमीर मोमिनीन की ज़रबत के बराबर नहीं हो सकते, लिहाजा आप उसके मानने वाले हैं, तो इनको इन चीज़ों को समझिए। कल इंशाल्लाह मज़ीद इस पर गुफ्तगू करेंगे। तो आज यहाँ तक की गुफ्तगू का नतीजा जो गुफ्तगू हुई वो ये कि रिस्क हलाल इंसान के पास होना चाहिए, ज़बान पर काबू करे और नमाज अव्वल वक्त, ये बुनियाद है। और ज़िक्र जो आइम्मा मासूमीन अलैहिमुस्सलाम ने हमको बताए हैं उन अज़कार से बढ़ कर कोई ज़िक्र नहीं है, और ज़िक्र अमली बताया है, ज़िक्र ज़बानी बताया है, ज़िक्र कल्बी बताया है। कल इन तीनों चीज़ों पर गुफ्तगू होगी, और यही सरकार इरफान अहले बैत और इरफान आइम्मा अलैहिमुस्सलाम का रास्ता है। आज़ाने गिरामी, अय्याम अय्याम सफ़र हैं, और इंसान अगर कोई एक ऐसे ख़ास माहौल में पला बड़ा हो कि जो शर्म हया और इफ़त और पाकीज़गी का माहौल हो, और फिर उसके बाद उसे एक ऐसे माहौल में जाने पर मजबूर किया जाए कि जो उसके इस मिजाज के ख़िलाफ़ हो,
وہ خواتین یا وہ خاتون مستورات کہ جو باپردہ ہوں، بھائی بیٹوں بھانجوں محارم کے علاوہ کسی سے گفتگو نہ کی ہو، اگر ان کو ایسے ماحول میں لایا جائے کہ جو ان کی اس شان کے خلاف ہو، تو یہ بڑا کٹھن مرحلہ ہے، اور ایسے مرحلے پر آ کر خواتین کے اوسان اپنے مقام پر نہیں رہتے، حواس اپنے مقام پر نہیں رہتے۔ کیا کہیں اس بی بی کو کہ جس نے اپنی اس ماحول کے خلاف اس ماحول میں جا کر نہ صرف یہ کہ مقابلہ کیا، بلکہ خطبے اس انداز سے بیان کیے کہ لوگوں کو گمان یہ ہوا کہ جناب امیر کے الفاظ ہیں۔ 11 محرم کی صبح کو یہ قافلہ چلا اور رات کے وقت کوفے پہنچا۔ بڑی تیزی سے دوڑاتا ہوا لایا گیا قافلے کو دروازہ کوفہ کے پیچھے۔ بی بی زینب جیسی ہستی بیٹھ کر نماز تہجد پڑھنے لگی۔ جناب سید سجاد فرماتے ہیں کہ میری پھوپھی نے کربلا سے کوفہ اور کوفہ سے شام ایک مقام پر بھی نماز تہجد میں تعلل سے کام نہیں لیا، یعنی وہی مناجات وہی دعائیں۔ آپ سمجھ رہے ہیں جناب زینب کی شخصیت کو؟ اگر اس شخصیت کو سمجھنا ہے نا تو چلیے جناب امیر کے پاس۔ جناب امیر فرماتے ہیں کہ صبح کو جنگ بدر ہونی تھی، رسول خدا پوری رات ایک درخت کے نیچے بیٹھ کر اس طرح نمازیں پڑھتے رہے، اس طرح دعائیں پڑھتے رہے کہ گویا صبح کو جنگ نہیں ہے، رسول خدا میرے الفاظ میں اپنے گھر میں بیٹھے ہیں اتنے سکون سے۔ لیکن میں کہوں گا یا رسول اللہ، آپ 3 دن کے بھوکے پیاسے نہیں تھے، آپ کے ہاتھ زنجیروں سے نہیں جکڑے ہوئے تھے۔ آپ اپنی نواسی کو اگر دیکھیے، ایک دفعہ تصور کیجیے آپ، ثانیہ زہرا 56 سال کا سن مبارک ہے بی بی کا، بڑھاپے اور ضعیف العمری کی حدود میں بی بی قدم رکھ چکی ہیں، زنجیروں اور رسن بستہ ہیں، بیٹھ کر نماز پڑھ رہی ہیں۔ سید سجاد کو تعجب ہوا کہ پھوپھی اماں آپ کیوں بیٹھ کر نماز پڑھ رہی ہیں؟ فرمایا بیٹا رسیوں کی بندش کی وجہ سے میں عادی حالت میں نماز نہیں پڑھ سکتا۔ ایک دفعہ دربار عبیداللہ ابن زیاد میں داخلہ ہوا، اور جب داخلہ ہوا تو ایک دفعہ بی بی نے خطبہ پڑھنا شروع کیا۔ امیر المومنین کا ایک صحابی عبداللہ ابن عفیف ازدی دربار میں موجود تھا، مولا کا صحابی ہے جناب امیر کا، ایک آنکھ صفین میں شہید ہوئی ہے، ایک آنکھ جمل میں، نابینا ہے، بنو ازد کا بہت بڑا رئیس ہے، دربار میں موجود ہے، نمایاں شخصیت ہے۔ بی بی زینب کے خطبے کی جب آواز اس کے کانوں میں آئی، نابینا ہے، ایک دفعہ گھبرا کے کھڑا ہوا، کہا کہ یہ علی ابن ابی طالب کے انداز میں خطبہ کون دے رہا ہے؟ آپ نے توجہ فرمائی، بیٹی ہیں، مستور ہیں، لیکن لہجہ جناب امیر کا، فصاحت و بلاغت جناب امیر کی، 18 محارم کے جنازے دیکھے ہیں لیکن آواز میں کپکپاہٹ نہیں۔ عبیداللہ نے کہا بیٹھ جاؤ، یہ علی نہیں ہے، یہ علی کی بیٹی ہے۔ جب یہ سنا تو ایک دفعہ تڑپ کے بولا، یہ علی کی بیٹی تیرے دربار میں کیا کر رہی ہے؟ کہا تجھے نہیں پتا، ہم نے علی کے بیٹوں پوتوں نواسوں کو قتل کیا، گھر کی خواتین کو قیدی بنا کر لائے۔ جیسے ہی یہ سنا مولا کے صحابی نے کہا کہ لعن اللہ علیک وعلی من ولاک وعلی من تولاک، لعنت ہو اس پر جو تجھ کو اپنا امیر قبول کرے، لعنت ہو یزید پر جس نے تجھے گورنر بنایا، اور لعنت ہو تجھ پر۔ ایک دفعہ عبیداللہ بن زیاد بکھرا، کہا کہ سر قلم کر دو۔ جلاد آگے بڑھا، بنو ازد کے 250 کے قریب لوگ دربار میں موجود تھے، 250 تلواریں نیام سے نکلی۔ کہا امیر، یہ ہمارے قبیلے کا بڑا محترم ہے، بڑا بزرگ ہے، متقی ہے، سید و سردار ہے، بڑا نیک انسان ہے، ہم اس کی گردن کٹنے نہیں دیں گے۔ عبیداللہ نے معاملے کو دیکھا، ایک دفعہ جلاد کو حکم دیا، واپس چلا جا، تلوار کو نیام میں رکھ لے، میں یہ آپ سے سوال کروں گا، بی بی زینب سے سوال کروں گا، بی بی زینب رسول زادی دربار میں موجود ہے، ایک شخص مدد کرنے والا نہیں ہے، رسول کے بھائی علی کا غلام موجود ہے، 250 تلواریں نکل پڑی ہیں، لیکن جناب زینب رسن بستہ ہیں، کوئی مدد کرنے والا نہیں، بے یار و مددگار۔ اللهم كن وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا، وتسكنه أرضك طوعا، وتمتعه فيها طيبا، اللهم الحمد محمد وعلى محمد عليه
اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم وتعظمهم من الجنة والإنسان الأبرين والآخرين واكفنا ما همنا وارزقنا العافية ووسع عذابنا وقضي أمرنا مع الصحة والسلامة في الجسم والروح ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم بجاه محمد وعلى آله وصحبه الطيبين دعاء قبول الله لنا وسلمنا